सोशल मीडिया की सुर्खियों में छाई रहने वाली आईएएस टीना डाबी का एक वीडियो सोशल मीडिया पर सामने आया है। इस वीडियो में राजस्थान के जैसलमेर की कलेक्टर टीना डाबी आतिशबाजी के दौरान जख्मी होने से बचती नजर आ रही हैं। सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे वीडियो में नजर आ रहा है कि टीना डाबी कुछ लोगों के साथ पटाखे फोड़ रही हैं। इस बीच जब वो अपने हाथ में लेकर पटाखा फोड़ती हैं तो अचानक चिंगारियां उनके चेहरे की ओर आती है, जिसके बाद वो खुद को बचाते हुए पीछे चली जाती हैं। जानकारी के मुताबिक ये वीडियो दशहरे के दिन का है। हालांकि दिवाली के अगले दिन ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। सिविल सेवा परीक्षा 2015 में पहली रैंक हासिल करने वाली टीना डाबी इन दिनों राजस्थान के जैसलमेर की कलेक्टर हैं। आईएएस टॉपर टीना डाबी हाल ही में अपनी दूसरी शादी को लेकर सुर्खियों में आई। दरअसल टीना ने पहली शादी 2015 बैच के आईएएस ऑफिसर अतहर आमिर खान के साथ की थी। हालांकि ये रिश्ता ज्यादा दिनों तक नहीं चला। टीना डाबी ने अतहर आमिर खान से तलाक लिया, जिसके बाद उन्होंने आईएएस प्रदीप गवांडे से शादी की।